about the first one and for the second. M 1 2 infinity. Sorry, it is S, as I have taken S. So I'm writing S. S 1 2 infinity. S A S x to the power S minus S 0 2 infinity A S x to the power S is equal to 0. Now you see, what is the largest index of these summations? 1. Yes, 1. Yes. And therefore, what you have to do for the other two summations, you extract the terms for S is equal to 0. Okay. Like from the first series, you extract S is equal to 0 term, and from the last series, you extract S is equal to 0 term. Okay. So what yes. will happen if you extract the term for S is equal to 0? First, for S is equal to 0, the term will be 1 A1 x to the power 0. So A1 only. Plus summation, rest of the series, I am writing as it is. So rest of the series starts from 1 to infinity. Do you get it or not? Everyone, tell me. Yes, sir. Sir, yes. Means in every question where for greater index and we have to see other two and you extract the greater index, you fix it, and in means other for the other series, you extract the terms. Okay, so that other series also start from that greater index. Now, do I need to complete it, or you will complete? Why, sir, now I can complete, sir. Understood, sir. Okay. And for the last also, that term will be A0, I think. A0 and S 1 to infinity. This middle one I have not written. Fine. Then constant term you write together, and rest of the terms, rest of the means there are three series, so those three series you can add them. You can write as a one series, right? Because limits are same also, and the general terms degree, it is also same. Are you getting? Yes, sir. What about others? Yes, ट्राई किए हो? यस सर, ट्राई तो किया है, लेकिन वो मेथड से y इक्वल टू a नॉट प्लस a1 x. तो सर उससे आ रहा है y इक्वल टू a नॉट 1 प्लस x आंसर इसका. y इज इक्वल टू a नॉट a 1 प्लस x. मतलब सीरीज नहीं आ रहा है? सीरीज आ रहा है सर, y इक्वल टू a नॉट प्लस a1 x प्लस a2 x स्क्वायर प्लस a3 x क्यूब. तो सर a1 a2 a3 सब जीरो आ जा रहा है, और a1 इक्वल टू सब जीरो है. ये तो जीरो आएगा क्या? लेट मी चेक. इफ आई राइट, देन इट इज a1 माइनस a0, एंड इफ आई ऐड द रेस्ट सीरीज s 1 टू इंफिनिटी s प्लस 1 a s प्लस 1 एंड मिडिल वन इट इज s a s and it is minus as x to the power s is equal to 0. Okay, therefore a1 is equal to a0, and the general degree, general term coefficient s plus 1 as plus 1 plus s as minus AS is equal to 0. It is for S greater equals to 1. Okay. So it is the recurrence relation
therefore a s plus 1 will be what? A s plus 1 will be 1 minus s divided by 1 plus s. A s plus 1, sorry, a s. Am I correct? बोलो सही लिखा ना? यस सर. आर यू फॉलोइंग ऑल? यस सर. यस सर. यस यस. देन इट इज फॉर एस ग्रेटर इक्वल्स टू वन. नाउ इफ वी टेक एस इज इक्वल टू वन, देन व्हाट इज द रिलेशन? ए टू इज इक्वल टू व्हाट? एस इज इक्वल टू वन पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा. जीरो इंटू ए वन, जीरो. इफ वी पुट एस इज इक्वल टू टू, देन ए थ्री विल बी. हाँ यस यस सर. ए वन इक्वल टू ए जीरो है सर. ए वन इज इक्वल टू ए जीरो दैट आई ऑलरेडी गॉट फ्रॉम द मींस ऑन कंपेयरिंग द कांस्टेंट टर्म ना. ओके सर. ओके सर. एंड दिस रिकरेंट इन द रिकरेंस टर्म एस फॉलोस फ्रॉम वन. So I cannot put s is equal to 0 here. Okay, if you put s is equal to 0, then you will get that a1 is equal to a0. But I am not putting because it s is starting from 1. So I put 1 first. S is equal to 2, a3, it is 2 put karenge to. Jo bhi ho, constant jo bhi aayega, yahan pe a ए टू आ जाएगा ना राइट साइड में, समथिंग इनटू ए टू. माइनस वन बाय थ्री ए टू. हाँ, माइनस वन बाय थ्री ए टू एंड व्हिच इज जीरो बिकॉज़ ए टू जीरो. सिमिलरली एस थ्री पुट करेंगे तो ए फोर इज इक्वल टू जीरो आएगा एंड सो ऑन. सो व्हाट आई एम गेटिंग दैट ए वन इज इक्वल टू ए जीरो एंड द रेस्ट ऑफ द कोएफिशिएंट वैल्यूज आर जीरो. Therefore, the solution is y is equal to summation. The form is and so on. Now, a naught that remains unchanged and a one. We got a1 is equal to a0, so I can write a0 into x plus the other terms are 0, so it is a0 1 plus x. I'm not getting a series, I'm getting a polynomial as a solution. Okay, so it is the solution. Any doubt here? Tell me. No, sir. No, sir. Okay, so यहाँ पे middle से शुरू किया problem. Okay. Oh yeah, have you written anyone this thing? को लिखे हो क्या ये? नहीं तो मैं इसको क्लियर कर दूंगा ये फ्रेम. सर रफ में लिखा है.
यस सर लिखा है. ओके तो किसने फोटो किसने शेयर किया था? सर मैंने सर सुप्रसाद. सुप्रसाद, सो यू कंप्लीट इट एंड शेयर द कंप्लीट प्रॉब्लम टू द व्हाट्सएप. ओके सर इन द ग्रुप. हाँ इन द ग्रुप. ओके सर आई एम क्लियरिंग द फ्रेम नाउ. Okay, it is which problem? Okay, this one. Y dash plus 2xy is equal to 0. And I think in the last class I have started Legendre's equation. Yes. Yes, sir. Okay. Before that, I will come to that Legendre's polynomial again, Legendre's equation again. Before that, I need to mention one thing. That we are solving ODEs by using that power series, but we don't know whether for a problem power series applicable or not. Actually, always we can't say that power series is applicable. So when ये जो पावर सीरीज फॉर एन ओडी एप्लीकेबल है, इसका एक कंडीशन है. तो वो कंडीशन मैं पहले दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आऊंगा फिर लीजेंड्रीज पे. देखो, इट इज कॉल्ड एग्जिस्टेंस ऑफ पावर सीरीज सॉल्यूशन. सो व्हेन डू पावर सीरीज सॉल्यूशन एग्जिस्ट, दैट इज अ क्वेश्चन. वो ऑलवेज करता है ऐसा नहीं है. तो कब करता है, दैट आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन. Suppose we have been given a second order ODE, okay, y double dash plus px into y dash plus qx into y is equal to rx. So you should maintain the form y double dash plus px into y dash plus qx into y is equal to rx. Okay. Now, power series solution exists for this ODE. About a point means about a point x naught, मतलब x minus x naught के power में power series solution exist करेगा. Means we can write y is equal to am x minus x naught to the power m be a power series solution. ये तभी लिख पाएंगे if px, qx and rx, these three coefficients px, qx and rx, these three have a power series representation in the power of x minus x naught. मतलब ये तीनों function का अगर power series exist करता है about the point x naught, मतलब x minus x naught के power में अगर ये तीनों function का power series exist करता है, then power series solution for the ODE exist. So what is meant by that px, qx and rx, ये तीनों का power series representation है. तो ये कैसे confirm करेंगे कि px, qx and rx का power series representation है? तो ये confirm करेंगे by Taylor series. Okay, do you remember how to represent a function in the power of x minus something by using Taylor series? What is the formula for Taylor series? Dekho, main likh raha hu. f of x ko maan lo ki main
x माइनस x नॉट के पावर में लिखना चाहता हूं, तो कैसे लिखूंगा? तो इसके लिए आप फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू राइट इन दैट वे, x नॉट प्लस x माइनस x नॉट, ओके, देन यू एक्सपेंड इन दैट फॉर्म f ऑफ a प्लस h, है ना, f ऑफ a प्लस h का एक फॉर्मूला था ना, टेलर सीरीज, डू यू रिमेंबर और फॉरगॉट? यस सर, यस सर. सो कैन आई राइट इन दैट वे, f ऑफ x नॉट प्लस x माइनस x नॉट इनटू f डैश x नॉट प्लस x माइनस x नॉट होल स्क्वायर बाय फैक्टोरियल टू f डबल डैश x नॉट एंड सो ऑन. सो इट इज ए टेलर सीरीज एक्सपेंशन ऑफ एफ एक्स इन द पावर ऑफ एक्स माइनस एक्स नॉट. तो ऐसे ये जो तीन फंक्शन है पी एक्स क्यू एक्स एंड आर एक्स, ये तीनों फंक्शन को अगर एक्स माइनस एक्स नॉट के पावर में पावर सीरीज अगर लिखेंगे तभी जाके मैं बोल पाऊंगा कि इसका पावर सीरीज सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है इन दैट फॉर्म. ओके, और इन द अदर वे ये भी एक लैंग्वेज है कि इफ पी क्यू आर इन वन आर एनालिटिक. अब ये एनालिटिक टर्म बोल रहे हैं तो एनालिटिक का डेफिनेशन भी देना चाहिए. तो पहले एनालिटिक का डेफिनेशन बताता हूं. ए फंक्शन एफ एक्स इज कॉल्ड एनालिटिक एट ए पॉइंट एक्स इज इक्वल टू एक्स नॉट इफ इट कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय ए पावर सीरीज इन द पावर ऑफ एक्स माइनस एक्स नॉट, ओके, with positive radius of convergence. तो normally ये चीज देखना जरूरी नहीं कि positive radius of convergence है कि normally radius of convergence positive ही होता है. तो you have to see this thing that fx जो है उसका power series in the power of x minus x not exist करता है कि नहीं. If power series in the power of x minus x not exist करता है then fx is called analytic at a point x is equal to x naught. मतलब वही चीज मैं यहाँ पे जो बताया, fx को अगर ऐसे लिख सकते हैं then we call fx is analytic at x is equal to x naught. देखो यहाँ पे ये दो चीज correlated है, analytic and power series exist. एनालिटिक कब बोलेंगे? अगर पावर सीरीज एग्जिस्ट करता है तो. इज दैट क्लियर? यस सर. तो ये जो प्रीवियस जो मैं डेफिनेशन बताया, मतलब पावर सीरीज सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा अगर पी एक्स क्यू एक्स आर एक्स पावर सीरीज इसका पावर सीरीज रिप्रेजेंटेशन है, तो इसको तो मैं ऐसे भी बोल सकता हूं ना कि फिर इफ पी एक्स क्यू एक्स एंड आर एक्स दिस थ्री आर एनालिटिक एट द पॉइंट एक्स इज इक्वल टू जीरो देन पावर सीरीज सॉल्यूशन एग्जिस्ट, क्योंकि पावर सीरीज रिप्रेजेंटेशन है एंड एनालिटिक दोनों इक्विवेलेंट कंडीशन है ना. सो पावर सीरीज सॉल्यूशन की जगह पे मैं ये भी बोल सकता हूं इफ पी एक्स क्यू एक्स आर एक्स आर एनालिटिक एट एक्स इज इक्वल टू एक्स नॉट देन पावर सीरीज सोल्यूशन इन द पावर ऑफ एक्स माइनस एक्स नॉट एग्जिस्ट. इज दैट क्लियर ऑर नॉट? नाउ आई एम कमिंग टू एग्जाम्पल. देखो अभी ये दोनों चीज इक्विवेलेंट है, पावर सीरीज एनालिटिक मतलब पावर सीरीज रिप्रेजेंटेशन होना जरूरी है. ये पावर सीरीज रिप्रेजेंटेशन दैट इज द मेन थिंग. एक्चुअली इसको और भी लैंग्वेज में बता सकते हैं, एफ एक्स इज एनालिटिक होगा अगर उसका कोई भी ऑर्डर का डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है. ये भी और एक इक्विवेलेंट कंडीशन है. तो इतना सारा बताऊंगा तो दिमाग घूम जाएगा, ठीक है. नाउ लेट अस टेक एन एग्जांपल, से ई टू द पावर 2x
is it analytic at the point x is equal to 2? तो देखो मैं ये पावर सीरीज भी लिखना जरूरी नहीं है. एक्चुअली ये पावर सीरीज में जो डिफरेंशिएशन यूज हो रहा है, ये डिफरेंशिएशन का वैल्यू वो पॉइंट पे अगर एग्जिस्ट करता है, मतलब इफ द फंक्शन इज इनफाइनाइट टाइम्स डिफरेंशिएबल एट दिस पॉइंट, देन वी कॉल दैट fx इज एनालिटिक एट दिस पॉइंट एंड हेंस पावर सीरीज रिप्रेजेंटेशन एग्जिस्ट. इज दैट क्लियर? I'm telling total analytic thing. तो e to the power 2x का analytic, मतलब e to the power 2x x is equal to 2 में analytic है कि नहीं? According to मतलब मैं जो अभी बताया तुम लोगों, जो चीज सब बताए उसके हिसाब से क्या conclude करोगे? e to the power 2x is it analytic at x is equal to 2? No sir. Yes. Why not? So because it will give a finite value after differentiation. No, you are not then getting my point. I told that if the function is infinite time differentiable at the point this, then it is analytic. So e to the power 2x को infinite time differentiate कर सकते ही नहीं? No sir, it will give a finite value after. No, e to the power 2x को जितना बार differentiate करो वही e to the power. Yes, like, yes, yes sir, got it. Yeah. Yes sir, e to the power 2. अगर fx ऐसे ले लेते हैं. Then f dash x 2 e to the power 2x, f double dash x 2 square e to the power 2x, f triple dash x 2 cube e to the power 2x and so on. Now you put x is equal to 2 in each differentiation. So you will get a defined value, right? Finite value matlab each differentiation value is defined. F dash 2, f double dash 2, f triple dash 2, सबका value finite है. Infinite times differentiation करेंगे तो उसमें x is equal to 2 put करेंगे तो वो भी finite है. So what we are getting that the function e to the power 2x, it is infinite time differentiable at x is equal to 2, then it is analytic and therefore power series representation for e to the power 2x exist करता है at the point x is equal to 2. Okay, मतलब power series e to the power 2x का power series x is equal to 2 के about में लिख सकते हैं. Sir? Yes. Sir, any function that is infinite time differentiable is analytic, means at that point. Yes. Okay. And of course, means that should be defined also. Function should be defined at that point also. Like I'm giving you fx is equal to 1 by x minus 2. Okay. Is it analytic at x is equal to 2? Now tell me. देखो function अगर वो point पे नहीं हो नहीं है तो उसका differentiation तो definitely क्या होगा, define नहीं होगा. नहीं होगा. If 2 is not defined, therefore fx is not, no need to check the other derivatives. एक point जो है, देखो ये जो everything comes from this Taylor series. यहाँ पे actually मैं क्या check कर रहा हूँ,
ये एफ एक्स नॉट चेक कर रहा हूँ, एफ डैश एक्स नॉट चेक कर रहा हूँ, एफ डबल डैश एक्स नॉट चेक कर रहा हूँ, अगर सबका वैल्यू आता है तो मतलब वो एनालिटिक है। तो ये देखो पहला वैल्यू ही नहीं आएगा, एफ एक्स नॉट ही नहीं आ रहा है, वो अनडिफाइंड हो जा रहा है ना टू पे। सो एफ एक्स इज नॉट एनालिटिक एट एक्स इज इक्वल टू टू, बट व्हाट अबाउट एट एक्स इज इक्वल टू थ्री? तो हो सकता होगा सर, होगा बिकॉज एफ एक्स इट इज वन बाई एक्स माइनस टू, देन यू कैन कैलकुलेट एफ डैश, एफ डैश एक्स इट इज व्हाट माइनस वन बाई एक्स माइनस टू होल स्क्वायर, देन एफ डबल डैश ये क्या होगा होल क्यूब माइनस टू, एक टू आएगा ना, ऐसे आ गया ना। नाउ यू पुट मतलब x इज इक्वल टू टू पे एवरी डिफरेंशिएशन डिफाइन, सॉरी x इज इक्वल टू थ्री पे, x इज इक्वल टू थ्री पे एवरी वैल्यूज आर डिफाइंड, मतलब ये एक फाइनाइट वैल्यू आएगा, f डैश x का भी एक फाइनाइट वैल्यू आएगा, f डबल डैश x का भी एक फाइनाइट वैल्यू आएगा। तो x इज इक्वल टू थ्री पे एनालिटिक है, नॉर्मली क्या होता है अगर फंक्शन जो है वो अगर गिवन पॉइंट पे डिफाइंड है तो एनालिटिक हो जाता है। सो टेल मी सर, देन एवरी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन विल बी एनालिटिक? एवरी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन एनालिटिक अबाउट व्हाट, अबाउट व्हिच पॉइंट? ओके मींस नो सर, नॉट एनी पॉइंट, means sine will be defined from pi by minus pi by 2 to pi by 2, it will be analytic. Sine x between any about sine x, if x is equal to sine x, sine x between pi by 2 to pi minus you are taking x is equal to anything between minus pi by 2, yes, so it is analytic. You differentiate it any times and put x is equal to pi by 2, the value is finite, right? Yes sir. So it is analytic. Sir, how many times we need to differentiate? Actually the theory says that you have to check for infinite times, but matlab 2 3 4 ke liye ho ja raha hai, matlab wo baki ke liye aur sir ek hi baar hua to एक ही बार होगा तो नहीं होगा, सेकंड डेरिवेटिव थर्ड डेरिवेटिव मतलब अगर दिख रहा है कि उसमें नहीं हो रहा है तो दैट इज नॉट एनालिटिक। ओके नो वन विल आस्क यू दैट सो दैट सो एवरी डिफरेंशिएट वैल्यूज, एवरी डिफरेंशिएशन वैल्यूज नो वन विल आस्क। सो okay, now I am giving you some example. Fine, arbitrary example. 1 minus x y double dash plus 2 y is equal to 0. Then same thing, so I have written three ODs. Fine, now tell me at x is equal to 1
means can I or may I get a power series solution for equation 1 about the point 1? X is equal to 1 pe power series solution exist karega ki nahi? That is the question. No sir. Tell me others. So मतलब यहाँ पे solution ऐसे form में लिख सकते हैं, same चीज, same मतलब ये दोनों का मतलब same ही है क्या? ऐसे form में solution आएगा? So for that you have to verify this existence criteria, whether px, qx and rx these have power series representation or not, or these are analytic at x is equal to 1 or not. Okay, agar sabhi function px, qx and rx sabhi agar x is equal to 1 pe analytic hai, then aise power series aayega as a solution. And next, you tell me about x is equal to 0. X is equal to 0 matlab y is equal to, aise form mein solution aayega ki nahi? M is equal to 0, a m x to the power m. And third, x is equal to 1 and minus 1, ye dono kya about mein? So for the first, what you do, I am telling, for the first, you write 1 minus x, what is the, 1 minus x into y double dash, plus 2y. So here, I have to write in that way, y double dash plus 2 by 1 minus x y is equal to 0. Now compare with the standard form. So what is the standard form? Ye jo hai standard form. Y double dash plus px into y dash plus qx into y is equal to rx. Tell me what are the px, qx and rx. Qx what? 1 sir. 1. So 0. And 0. 2. 2 is. Just a minute. Maine galat likha hai lag raha hai. Sir, px 0 ho na? 0 or qx ho ga 2 by 1 minus. So px 0 hai. px 0 ho ga sir. px 0. Ulta ho gaya sir. Qx 2 by 1 minus x. 2 by 1 minus x. Rx? 0. 0. Now the given point is x is equal to 1. So you have to verify whether all these three functions are analytic at x is equal to 1 or not. So either px is equal to 0, is it analytic at x is equal to 1? Yes, because the function is 0, so you differentiate any time and put x is equal to 1, it will give you 0. So it is finite, differentiate values are finite, 0 finite hai na? Yes, therefore it is analytic at x is equal to 1. Rx similarly analytic at x is equal to 1. What about this? Because qx, it is not defined. Not analytic. So not analytic. This. Okay.
therefore power series solution does not exist about the point x is equal to 1. About the point x is equal to 1. Now if I ask for the same problem, problem number 1, whether power series solution exists at x is equal to 0, x 0 pe exist karega? Yes, because at x is equal to 0, all these three functions are analytic. So power series solution exists about x is equal to 0. So about मतलब शुरू में power series में जो about x not बोला था ना वही x not. So about the point x is equal to 1 मतलब ये समय series का form है am x minus 1 to the power m. ऐसे सीरीज नहीं मिलेगा, बट अगर x इज इक्वल टू जीरो लेंगे तो दिस थ्री आर एनालिटिक, सो ऐसे फॉर्म में सॉल्यूशन मिल सकता है. ओके सर. ओके नाउ सिमिलरली नेक्स्ट टू यू कैन वेरीफाई. देखो सर, हर क्वेश्चन में वेरीफाई करना पड़ेगा? नो नीड. वेरीफाई करना जरूरी नहीं, वेरीफाई करना मतलब मुश्किल भी नहीं है, वेरीफाई करना आसान है, डिफिकल्ट नहीं है, बट जरूरी नहीं है वेरीफाई करना. कभी कभी वो पूछता है, बट मतलब मैथमेटिकली अगर करेक्ट करना है तो वेरीफाई करना चाहिए. मतलब प्रीवियसली व्हाट वी डिड, एक प्रॉब्लम दिया था जैसे y डैश प्लस 2xy इज इक्वल टू 0, वी आर टेकिंग y इज इक्वल टू समेशन m 0 टू इंफिनिटी am x to the power m ba power series solution, ऐसे ले ले रहे थे, right? So without verifying, ये ऐसे मतलब जीरो के अबाउट में power series exist करेगा भी या नहीं, तो हो भी सकता है ना कि जीरो के अबाउट में power series नहीं है इसका. तो इसीलिए मतलब मैथमेटिकली अगर करेक्ट करना है तो पहले जो पॉइंट है वो पॉइंट पे वेरीफाई करना जरूरी है. मतलब जैसे बोला है कि फाइंड द पावर सीरीज सॉल्यूशन इन द पावर ऑफ x माइनस 2, तो 2 पे तुमको वेरीफाई करना जरूरी है कि ये जो गिवन इक्वेशन है इसका मतलब पावर सीरीज सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है या नहीं, ऐसे वो एनालिटिसिटी चेक करके. ओके सिमिलरली फॉर सेकंड वन, टेल मी x इज इक्वल टू 0 पे एग्जिस्ट करेगा, सॉरी y डैश होगा, x is equal to 0 पे सेकेंड जो है और x is equal to 0 पावर सीरीज सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा, मतलब ऐसे फॉर्म में पावर सीरीज सॉल्यूशन आएगा? नो सर, नो, बिकॉज़ px हियर px इज px इज व्हाट x square x - minus of x plus 1 divided by x square. And at x is equal to 0, it is undefined. Yes, sir. Therefore, मतलब एक function के लिए बोलना काफी है कि मतलब that is not analytic at x is equal to 0. Therefore, power series solution about this point does not exist. But if I ask about other points except 0 for the second, okay, मतलब 1, 2, 3. अगर कुछ भी वैल्यूज ले लो उसके अबाउट में पावर सीरीज सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा. सिमिलरली प्रॉब्लम नंबर 3, फॉर प्रॉब्लम नंबर 3 यू सी px इज 2x डिवाइडेड बाय 1 माइनस x स्क्वायर एंड व्हिच इज अनडिफाइंड एट 1 एज वेल एज माइनस 1, देयरफॉर नॉट एनालिटिक. px इज नॉट एनालिटिक एट 1 एंड माइनस 1. यस, सो पावर सीरीज जीरो पे, जीरो पे भी तो नॉट एनालिटिक होगा ना. क्यों? जीरो पे तो एनालिटिक, जीरो पे एनालिटिक है ना, व्हाई नॉट यू टेल मी. सर 2x बाय 1 माइनस x स्क्वायर होगा ना. सो x इज इक्वल टू 0 पे वैल्यू क्या है? 0 बाय 1. हां 0 मतलब ये अनडिफाइंड है क्या? नहीं नहीं ठीक है.
तो यहाँ पे भी x इज इक्वल टू वन एंड माइनस वन पे पावर सीरीज सॉल्यूशन डज नॉट एग्जिस्ट। नाउ डू यू गेट माय पॉइंट? मतलब ये क्यों बताया मैंने, मतलब यस सर। आर्बिट्ररी कोई एक प्रॉब्लम सॉल्व करना है पावर सीरीज में, तो जो पावर सीरीज हम लोग ले रहे हैं, सो यू हैव टू बी केयरफुल वो पावर सीरीज हम लोग ले सकते हैं कि नहीं एज ए ट्रायल सॉल्यूशन। ओके, नाउ ये थर्ड इक्वेशन जो है ना, ये थर्ड इक्वेशन इट इज ए पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ ए लीजेंड्रेस इक्वेशन। आई एम शोइंग नाउ दिस पार्ट इज ओवर। ओके, नाउ आई एम कमिंग टू दैट लीजेंड्री। ओके, वन मिस्टेक इज देयर। इफ इट इज प्लस देन, मतलब जो मैंने लिखा है यहाँ पे माइनस टू एक्स वाई डस, ये माइनस होगा तो ये लीजेंड्री फॉर्म है, लीजेंड्री इक्वेशन। देखो, वन माइनस एक्स स्क्वायर वाई डबल डैश माइनस टू एक्स वाई डैश प्लस सिक्स वाई, एंड सिक्स वाई मीन्स दैट इज टू इंटू थ्री, एन इंटू एन प्लस वन फॉर्म। ओके, नाउ अगेन यू सी द लीजेंड्री इक्वेशन फॉर्म, दिस वन माइनस एक्स स्क्वायर वाई डबल डैश माइनस टू एक्स वाई डैश प्लस एन इंटू एन प्लस वन वाई। नाउ आई हैव टेकन एन इज इक्वल टू टू फॉर दैट, जो एग्जाम्पल मैंने जैमबोर्ड में लिखा है, राइट? सो वो लीजेंड्रीज इक्वेशन था। नाउ ये जो लीजेंड्री इक्वेशन है, लीजेंड्री इक्वेशन क्या इसका मतलब y इज इक्वल टू समेशन m 0 टू इंफिनिटी a m x टू द पावर m, ऐसे फॉर्म में पावर सीरीज सॉल्यूशन लिख सकते हैं। सो फॉर दैट मीन्स यहाँ पे x नॉट क्या है, जीरो जीरो। सो जीरो पे एनालिटिक है कि नहीं चेक करना है, जीरो पे एनालिटिक है, यस ये भी जीरो पे एनालिटिक है, ये भी जीरो पे एनालिटिक है। यस सर। देखो वो रीजन यहाँ पे लिखा हुआ है दैट कोएफिशिएंट्स ऑफ द अबव डिफरेंशियल इक्वेशंस आर एनालिटिक एट एक्स इज इक्वल टू जीरो, सो वी कैन अप्लाई द पावर सीरीज मेथड एंड वी कैन टेक दिस एज ए पावर सीरीज सॉल्यूशन। बट यहाँ पे मैं कभी भी ऐसे फॉर्म में मैं पावर सीरीज सॉल्यूशन नहीं लिख पाऊंगा, वाई इज इक्वल टू समेशन ए एम एक्स माइनस वन टू द पावर एम, यू विल नॉट गेट ए पावर सीरीज इन दैट फॉर्म। ओके, बिकॉज ऑफ दैट एग्जिस्टेंस क्राइटेरिया। तो ये लास्ट क्लास में मैं नहीं बताया था, अभी ये लैंग्वेज क्लियर होगा कि मतलब ऐसे एक पावर सीरीज सॉल्यूशन ले सकते हैं फॉर लीजेंड्रेस इक्वेशन, राइट? नाउ इसके बाद कैलकुलेशंस लास्ट क्लास में मैं दिखाया था, एंड ये दो कांस्टेंट को एक मतलब दो टर्म एक्सट्रैक्ट करना पड़ा एंड रेस्ट ऑफ द टर्म्स को एज ए सीरीज लिख के, सो वी आर गेटिंग द रिलेशंस दिस, मतलब ये कांस्टेंट टर्म को इक्वल्स टू जीरो करके एक रिलेशन, देन कोएफिशिएंट ऑफ एक्स इज इक्वल टू जीरो करके एक रिलेशन, एंड ये समेशन के अंदर जो है दैट इज द रिकरेंस रिलेशन। सो ये जो है दैट इज अ फॉर्म ऑफ रिकरेंस रिलेशन। तो हियर इफ वी पुट एस इज इक्वल टू टू नॉट जीरो वन, एस स्टार्टिंग फ्रॉम टू, सो इफ वी पुट एस इज इक्वल टू टू, एस इज इक्वल टू थ्री, एस इज इक्वल टू फोर एंड सो ऑन, वी विल गेट द कोएफिशिएंट वैल्यूज। ओके, सो एंड वी कैन सी दैट द कोएफिशिएंट ऑफ इवन डिग्री टर्म रिलेटेड टू ए नॉट, देखो ए टू रिलेटेड टू ए नॉट, ए फोर रिलेटेड टू ए नॉट, सिमिलरली ए सिक्स रिलेटेड टू ए नॉट, मतलब ये रिकरेंस रिलेशन यूज करेंगे तो वो मिल जाएगा। एंड कोएफिशिएंट ऑफ ऑड डिग्री टर्म्स रिलेटेड टू ए वन, ए थ्री रिलेटेड टू ए वन, ए फाइव रिलेटेड टू ए वन, सिमिलरली ए सेवन रिलेटेड टू ए वन। नाउ इफ आई राइट द सीरीज, मीन्स इफ आई राइट द सोल्यूशन, पावर सीरीज सोल्यूशन, सो ये ए नॉट को कॉमन लेने से एक सीरीज आएगा एंड ए वन को कॉमन लेने से एक सीरीज आएगा, तो
तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि a नॉट कॉमन लेने से क्या सीरीज आएगा, ऐसे फॉर्म में सीरीज आएगा। a नॉट को अगर कॉमन ले लेंगे तो ऐसे आ जाएगा, एंड a वन को अगर कॉमन लेंगे तो ऐसे सीरीज बनेगा। सो ये दो सोल्यूशन है y, since the Legendre's equation it is a second order ODE, so we will get two solution, na? Two independent solution, y1 and y2, isn't it? Second order के लिए दो independent solution होता है ना? Yes sir. Yes sir. Okay. So ultimately on solving Legendre's equation we will get the solution in that form, a naught into y1 plus a1 into y2, where y1 is this series and y2 it is this series. देखो y1 contain करता है सब even degree term को and y2 contain करता है odd degree term को. Okay. Now here y1 and y2 both are looking like a लुकिंग लाइक सीरीज, मतलब इनफाइनाइट सीरीज, राइट? जैसे लिखा हुआ है प्लस डॉट डॉट या माइनस डॉट डॉट, ये सब सीरीज के जैसे दिख रहा है, मतलब इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स है, यही लग रहा है ना? यस यस सर। तो जनरल केस में अगर हम लोग सॉल्व करेंगे, मतलब टेकिंग एन एज एन, तो ऐसे ही लगेगा, बट अगर इफ वी फिक्स ए पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ एन either even or odd, okay, if we fix a particular value of n, then you will see that among these two y1 and y2 any one will be a polynomial, matlab dono ke dono series nahi hoga, ye dono mein se koi ek polynomial ban jayega, matlab finite degree term ho jayega, dot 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 infinite tak nahi rahega. तो वो दो कंडीशन यहाँ पे मैं बता देता हूँ. इफ एन इज इवन, मतलब इनिशियली इफ यू स्टार्ट विथ एन इवन इंटीजर, ओके, इनिशियली इफ यू स्टार्ट विथ एन इवन इंटीजर, व्हाट विल बी द ऑब्जर्वेशन इन द सॉल्यूशन, वाई वन रिड्यूसेस टू ए पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एन, ओके, एंड इफ यू स्टार्ट विथ एन ऑड इंटीजर then y2 reduces to a polynomial. तो जब n even लेंगे y1 polynomial, y2 series. जब n odd लेंगे y2 polynomial, y1 series. यही form होता है Legendre's equation का solution. Fine? एक small example देता हूं. मान लो कि n2 ले रहा हूं, ठीक है, n2. तो n2 means which case? फर्स्ट इवन, तो y1 एंड y2, देखो y1 पॉलिनोमियल होता है कि नहीं n2 पुट करने से, तो n2 पुट करने से क्या होगा कि ये टर्म रहेगा, दैट इज अ नॉन जीरो टर्म, ये टर्म भी रहेगा, ये टर्म क्या हो जाएगा n2 पुट करने से, जीरो, एंड एक्चुअली रेस्ट ऑफ द टर्म्स कंटेन्स दिस n माइनस टू फैक्टर, बिकॉज मतलब यहाँ पे कोई नया फैक्टर जुड़ेगा, पुराना जो है ना वो रह जाएगा, देखो n into n plus 1 वो रह गया है यहाँ पे, तो सिमिलरली ये टर्म में जो है वो रह जाएगा, नेक्स्ट टर्म में कुछ नया ऐड होगा, तो n minus 2 ऑलवेज रह जाएगा नेक्स्ट टर्म में, तो और रेस्ट ऑफ द टर्म्स विल बी जीरो ना, सो व्हाट वी आर गेटिंग इफ वी टेक n इज इक्वल टू 2 इट इज ए पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री टू, सो एन टू लिया था तो पॉलिनोमियल एक मिला डिग्री टू का, सो वही बोल रहे हैं एन अगर इवन है तो वाई वन रिड्यूसेस टू ए पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एन. सिमिलरली एन ऑड लेंगे, सपोज एन थ्री, ओके, इफ वी फिक्स एन इज इक्वल टू थ्री, देन देखो ये नॉन जीरो टर्म, ये भी नॉन जीरो टर्म, ये क्या हो जाएगा, जीरो, and rest of the terms contains this factor n minus 3, we are getting this polynomial if we take n is equal to 3, so we are getting a cubic polynomial, then y2 reduces to a polynomial. Dekho, but n is equal to 3 ke liye na pehla wala
उसमें कोई इफेक्ट नहीं करेगा, उसमें कोई टर्म जीरो नहीं होगा वाई वन में, चेक कर सकते। यस सर। हाँ आज चेम सर। सर वो एक पी ऑफ एक्स और क्यू ऑफ एक्स आर ऑफ एक्स का स्टैंडर्ड फॉर्म दिखा रहे थे, वो सर थोड़ा दिखा सकते हैं क्या? बोलो सर वो फॉर्म थोड़ा स्टैंडर्ड फॉर्म एक बार दिखा सकते हैं? स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्म। यस सर। दिस वन। यस सर सर जस्ट अ सेकंड सर। यस सर डन। Okay, that's all for today. In the next class, we will discuss more about the theory of Legendre's equation. Actually, ये जो polynomial आ रहा है ना, ये polynomial को बोलते हैं Legendre's polynomial. In the solution, we are getting a polynomial and another a series. So, the polynomial we are getting in the solution, it is called Legendre's polynomial. So, there are many more properties of Legendre's polynomial. We will see this in the next class. थैंक यू सर। ये नोट तो है, थोड़ा पढ़ सकते हो ठीक है? और वो लीजेंड्रेस का एटलीस्ट ये सॉल्यूशन जो बेसिक सॉल्यूशन दिया एंड ये y1 y2 कैसे लिखा मैंने, ये थोड़ा मतलब कैलकुलेशंस देखो खुद करो एंड यू कैन स्टार्ट आल्सो मतलब n इज इक्वल टू 2 लेके एकदम शुरू से शुरू करना, मतलब एकदम यहां से n 2 लेके फिर सॉल्व करते जाना, देखना कि जो y1 है ना वो ऐसे आ जाएगा, मतलब पॉलिनोमियल आ जाएगा। यू कैन ट्राई दिस बिकॉज जनरल पार्ट इट इज डन, यू कैन डू दिस फॉर एनी पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ एन। सर हाँ यस सर हमारे एसी वाले टीचर। ओके ओके आई एम आल्सो लिविंग, आई हैव अनदर क्लास। ओके थैंक यू। थैंक यू।